दोस्तों ये अकाई वाली टीवी थी, जो ये अकाई वाली थी, इसका ये सेकंड पार्ट है। हमने इसमें ये वाला कार्ड डाला था। ये इसमें साउंड की दिक्कत थी, तो इस वाले कार्ड से भी काम नहीं बना। फिर भी हमारा साउंड क्या था, अटक अटक के आ रहा था। तो फिर मेरा डाउट गया कि शायद इनपुट सिग्नल पर जो हमारी कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी, उस वजह से ये दिक्कत कर रहा है। तो मैंने ये इसको रिमूव कर दिया। उसके बाद क्या करा, मैंने जो इसका लैग एक काट रखी थी, ये जो +12 वोल्ट थी, ये इसको मैंने जोड़ दिया है। और इसके साइड वाला, बगल वाला सब अलग अलग ट्रैक हैं, ये इसका मैंने कनेक्शन कर दिया है। और उसके बाद ये देख सकते हैं आप, ये एंटीने वाला सिग्नल इन, ये इसको मैंने निकाल दिया, क्योंकि मेरे को लगा कि ये आईसी भी ठीक है, क्योंकि मैंने अपना जो मॉड्यूल लगाया था उससे भी नहीं हुआ, सिग्नल भी चेक किए ठीक थे। तो फिर मैंने कहा एक बार इसे निकाल के देखते हैं, शायद इससे कुछ हो जाए काम। तो मैंने निकाला, मुझे इसको शक था, तो मैंने इसे ओपन कर दिया। तो ये हमारे क्या निकला, ख़राब निकला। उसके बाद ये हमारा साउंड एकदम ओके हो गया है। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इसको फिट कर देता हूँ। दोस्तों मैंने इसका साउंड म्यूट कर दिया है, ताकि
मेरे पे कोई अपलोड करने टाइम कॉपीराइट ना आए, इसलिए मैंने इसको म्यूट कर दिया है। बाकी अब ये साउंड इसका बंद नहीं हो रहा है, परफेक्ट चल रही है। मैंने इसको कई बार ऑन ऑफ करके कई देर तक इसको चला के देखा है कि कहीं बीच में आवाज़ इसकी अटक अटक के आए या बंद हो जाए या साउंड में कुछ किरकिराहट सी आए, लेकिन ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर मेरे वीडियो पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो इसमें डालते रहूँगा, अपलोड करते रहूँगा इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड। जिससे हुआ क्या, अगर आप एक इलेक्ट्रीशियन है या आपका नॉलेज इलेक्ट्रॉनिक में आप अपना नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं या आपको इंटरेस्ट है, तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि मेरी सारी वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। आप बेल आइकन के बटन पर भी आप दबा दें, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको कभी भी कोई इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपका मैं सलूशन कर सकूं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। मैं जो इसका भाग 1 है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप मेरी प्लेलिस्ट में जा कर के वहाँ मेरी कुछ लिस्टें बनी हुई हैं, आप उससे रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पर आपको फ्रिज, एसी और टीवी, एलईडी, एलसीडी या इलेक्ट्रॉनिक या एक्सपेरिमेंट, कुछ ऐसे आप उधर से जो भी सिलेक्ट करेंगे उससे रिलेटेड आप वीडियो देख सकते हैं। मैं ऐसे ही अभी बहुत सारी वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। मैं डेली या 1-2 दिन में एक वीडियो अपलोड करते रहता हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपका नॉलेज भी इलेक्ट्रॉनिक पर बने रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।